दोस्तों क्या होगा अगर हम 1.8 टन की ट्रैक्टर को बुलेट प्रूफ ग्लास के ऊपर चढ़ा दें? क्या बुलेट प्रूफ ग्लास ट्रैक्टर का वजन झेल पाएगा? तो चलिए देखते हैं इस एक्सपेरिमेंट वीडियो में। तो इस एक्सपेरिमेंट को किया है इंडिया के जाने माने यूट्यूबर मिस्टर इंडियन हैकर के दिलराज भाई ने। तो वीडियो का फुल क्रेडिट भी दिलराज भाई को ही जाता है। तो दोस्तों वीडियो में आने वाला है बहुत मजा। तो चलिए 1.8 टन की ट्रैक्टर को बुलेट प्रूफ ग्लास के ऊपर चढ़ाते हैं। और ये क्या, ट्रैक्टर के आगे वाले टायर ने तो इस बुलेट प्रूफ ग्लास का कुछ नहीं बिगाड़ा, पर पीछे वाले टायर ने तो ग्लास को थोड़ा सा चटका दिया। दिलराज भैया को तो थोड़ा सा नुकसान हो ही गया। वैसे अगली बार आप कौन सा एक्सपेरिमेंट वीडियो देखना पसंद करेंगे?